तो दोस्तों कुछ दिन पहले आपने ये न्यूज तो सुनी होगी कि खांसी की दवाई के कारण मध्य प्रदेश में लगभग 20 बच्चों की जान चली गई और अब ऐसे मामले राजस्थान में भी सामने आ रहे हैं। और इस बार मामला है कोल्ड ड्रिंक सिरप का, जो कि जुकाम में काम आती है। कुछ दवाइयों में ट्राई एथिलीन ग्लाइकोल जैसे साल्ट होते हैं जो कि डायरेक्ट बच्चों की किडनी या लीवर पर असर करते हैं और इस कारण उनकी मौत भी हो सकती है। तो इस चीज को देखते हुए डब्ल्यूएचओ ने कुछ ऐसे सिरप्स को बैन किया है जिनमें ऐसे खतरनाक साल्ट पाए गए हैं, जिनमें से कोल्ड्रिफ, रेस्पी फ्रेश टीआर एंड रिलाइफ जैसी सिरप शामिल है। तो इन सिरप से बच के रहें और कोई भी दवाई लेने से पहले एक अच्छे डॉक्टर की सलाह जरूर लें। तो ऐसी इंटरेस्टिंग जानकारी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर जाए कमेंट करके जरूर बताना।